तो दोस्तों हमारे यहाँ पे बहुत तेज बारिश हो रहा है, तो हम बारिश में दिखाएंगे आपको हमारे गांव कैसा दिखता है दोस्तों। तो जुड़े रहना मेरे इस ब्लॉग में आखिर तक। तो चलो अभी सीधा बिना देरी के हम देखते हैं हमारा गांव कैसा दिखता है बारिश में दोस्तों। चलो देखो दोस्तों, पूरा बारिश चल रहा है चारों तरफ, देख सकते हो पानी जम गया है। इधर सिर्फ मैं और शुभ बैठे हैं, शुभ मोबाइल देख रहे हैं, मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। देखो इधर पूरा पानी जम गया है दोस्तों। ये है हमारे घर के सामने देखो कितना पानी जम गया है दोस्तों, क्या ही बोलूँ मैं। देख सकते हो इतना चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ पानी ही पानी दोस्तों। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बारिश में भीग के नहीं दिखा सकता, तो बारिश रुकने के बाद मैं दिखाता हूँ आपको हमारे गांव का हालत कैसा हो चुका है। कितना कितना पेड़ गिरा है नीचे और कितना कितना नहीं गिरा है दोस्तों। आज हम इस वीडियो में पूरा दिखाने वाले हैं आप सभी को, तो जुड़ रहना हमारे इस ब्लॉग पर आखिर तक। तो चलते हैं सीधा बारिश के बाद। दोस्तों देख सकते हो बारिश में ये संदीप का जो है घर के सामने पेड़ गिरा हुआ है, ये सामने वाला पेड़ जो गिरा हुआ है ये संदीप का घर का सामने है। तो देख सकते हो हमारा गांव में सिर्फ यही पेड़ गिरा है और बाकी पेड़ ठीक ठाक है। अभी के टाइम में भी बारिश हो रहा है दोस्तों, मैं क्या बोलूँ। मैं दिखाना चाहता था दिन में, पर बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है दोस्तों। फिलहाल अभी भी बारिश हो रहा है, तो फिर भी मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहता हूँ कि बारिश के बाद हमारा गांव का हालत क्या हो चुका है। तो आप लोग देख लो, देखो ये सामने का नज़ारा, ये हमारा घर का सामने का सीन है दोस्तों। देख सकते हो ये जब रोड हुआ था तब इस रोड के नीचे से हम एक पाइप बिछाए थे। इस पाइप के माध्यम से पानी इस पार से उस पार जा सकता है। और संदीप का घर का देखो पानी नहीं जा रहा है इनका पाइप से, तो हमारा पाइप से दे रहा है जाने के लिए। तो सामने देख सकते हो चाचा जी फावड़ा लेके खड़े हैं, इधर को पानी घर का पानी को निकालने के लिए रास्ता बना दे रहा है दोस्तों। देख सकते हो इधर इस नाले से पानी जा रहा है दोस्तों बाहर एकदम। क्या ही बोलूँ मैं गाइस, बारिश रुकने का नाम ही नहीं रहा फिलहाल। ये आसमान की देखो, आसमान की तरफ देखो क्या अंधेरा है, चारों तरफ अंधेरा हो चुका है दोस्तों। फिलहाल के टाइम पर देखो इतना पेड़ नहीं गिरा दोस्तों, कुछ भी पेड़ नहीं गिरा, सिर्फ एक पेड़ गिरा है। दिखा दूंगा आप इसके, देखो इधर पूरा आंगन में एकदम पूरा पानी ही पानी। देखो इधर से पानी जा रहा है और जाके इधर से निकलेगा दोस्तों। देख सकते हो हमारा रोड का हालत टूटा फूटा, ये टूट गया है दोस्तों रोड हमारा। क्या ही बोलूँ मैं, रोड पूरा टूट चुका है। और इधर देखो पूरा कुछ ही दिनों में बाहर आने वाला है दोस्तों, क्या ही दिखाऊँ मैं। तो दोस्तों फिलहाल अभी अंधेरा हो चुका है, तो आज के लिए इतना ही बस। आगे मैं बनाना चाहता पर नहीं बना पाया दोस्तों, अंधेरा हो चुका है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा। शायद मेरा फेस भी आप लोगों को अच्छे से नहीं दिख रहा है दोस्तों, फिर भी मैं छाता लेके आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। तो प्लीज़ सपोर्ट बनाए रखना, और वीडियो जो भी देख रहे हो फॉलो करना मत भूलना, और सब्सक्राइब जरूर से कर देना दोस्तों। एक ही सब्सक्राइब किया है, करने के बाद क्या है दोस्तों, कर देना। तो दोस्तों आप लोगों से मिलते हैं हम अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राधे राधे। बारिश में स्वस्थ रहे, जय हिंद।